إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم ومكرم حاضرين وسامعين حضرات دوستو اور بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج پہلی بار یہاں حاضری کی سعادت حاصل ہوئی اور آپ کا جذبہ جستجو اور شوق اور لگن دیکھ کر بڑی ہی مسرت اور خوشی حاصل ہوئی یہ میرے لیے اور میری جماعت کے لیے ایک بڑی تقویت کا باعث ہے میرے لیے حوصلہ افزائی کا باعث ہے اللہ اس جذبے کو ہمیشہ قائم رکھے اور اپنے دین کے ساتھ مسلک اہل حدیث کے ساتھ اور جمعیت اہل حدیث سندھ کے ساتھ اللہ تعالی ہمیں بھرپور وفاداری اور بھرپور لگن کے ساتھ خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ تعلق قائم و دائم رکھے بالخصوص جو ایک بات میں نے نوٹ کی آج وہ ہے آپ حضرات میں نوجوانوں کی کثرت نوجوان بڑی تعداد میں ہیں اور نو عمر بچے بھی اس پروگرام میں شامل ہیں ان کا بھی جذبہ قابل قدر ہے دین اسلام میں سب کی کوششیں قابل قدر ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ انہ غفور شکور بخشنے والا اور اپنے ہر بندے کی نیکی کی قدر کرنے والا بڑا قدردان ہے اب جو بوڑھے حضرات ہیں بڑی عمر کے انہیں شریعت نے محروم نہیں رکھا بلکہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے من شاب فی الاسلام شیبۃ اعطاه اللہ بکل شیبۃ حسنہ جو شخص اسلام پر چلتے چلتے بوڑھا ہو جائے اور اس کے بال سفید ہو جائیں تو اللہ رب العزت اسے ہر سفید بال کے بدلے ایک نیکی عطا فرمائے گا وہ نیکی بہت بڑی ہوگی کیونکہ سفید بال جو ہے وہ ایک عرصے بعد آتی وہ 40 سال بعض وقت 50 سال عمر پورا ہونے کے بعد آتا ہے تو جو سفید بال آیا اس میں ایک بڑا عمل شامل ہے جدوجہد شامل ہے اور ایک طویل کردار شامل ہے تو اللہ تعالیٰ ہر سفید بال کے بدلے ایک نیکی عطا فرمائے گا اور وہ بندہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑا قابل قدر ہوتا ہے یعنی بعض حدیث کے مطابق اللہ رب العزت ان سفید بالوں کی تکریم کرتا ہے
उन सफ़ेद बालों की अल्लाह ताला इज़्ज़त करते हैं, बल्कि नबी अलैहिस्सलाम की हमें तालीम है कि सफ़ेद बाल वालों की हया का एहतराम करो और उनकी तकरीम करो। उनकी तकरीम अल्लाह की तकरीम, उनकी इज़्ज़त अल्लाह की इज़्ज़त। बाकायदा इस माना में हदीस मौजूद, तो उम्र का हिस्सा भी काबिल क़दर है। और जो जवानी की उम्र है या नौजवानी की उम्र है, ये भी काबिल क़दर है। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, शाबुन कल्बुहु मुअल्लकुम बिल मस्जिद, शाबुन नशा फी इबादत रब्बिही, कि वो नौजवान जो अपने रब की इबादत में परवान चढ़ते हैं, उसकी उम्र बढ़ती है अल्लाह ताला की इबादत के साथ, नेकियों के साथ। मस्जिद में बकसरत आपको दिखाई देगा, उलमा से मोहब्बत करेगा, दीन सीखने का शौक होगा, और उसकी ऐसी तरबियत होगी कि उसका गुनाहों की तरफ मैलान नहीं होगा। तकवा की ज़िंदगी, वरा और परहेजगारी की ज़िंदगी, ये नौजवानी की उम्र में बड़ा ये काबिल क़दर फ़ेल। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है कि इन्नल्लाह यअजबु मिन शाबिन लैसत लहु सबवा, अल्लाह उस नौजवान पर ताज्जुब करता है जिसकी उम्र में जवानी है, तुग़यानी है, मगर जो नफ्स की ख्वाहिशात हैं उसकी तरफ उसका मैलान नहीं, उसकी नज़रें महफूज हैं, उसके दिल की सोच पाकीज़ा है और उसकी फिक्र बड़ी मासूम है, और गुनाहों की तरफ मैलान नहीं, उसके कान महफूज हैं, आंखें महफूज हैं, ज़ुबान महफूज है, उसके हाथ महफूज हैं। हालांकि जवानी की उम्र एक बड़ी तुग़यानी की उम्र होती, इसमें जज्बात बड़े भड़कते रहते, मगर इस सब के बावजूद अगर वो नौजवान अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल करते और अपने ऊपर ख्वाहिशात की हुक्मरानी की बजाय अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म को कायम करता है, तो अल्लाह उस नौजवान पर ताज्जुब करता है। बहुत बड़ा इनाम है अल्लाह का ताज्जुब करना। अल्लाह ताज्जुब कैसे करता है? जैसे उसके शायान शान है। उसका ताज्जुब करना हमारे जैसा नहीं, हमारे ताज्जुब में एक लाइल्मी शामिल होती। अल्लाह का ताज्जुब करना कैसा है? जैसे उसके लायक है, क्योंकि हदीस में उसकी ये सिफत आ गई, हमारे इस पर ईमान है। इस माने की और हदीसें मौजूद हैं। एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इन्ना रब्बक यअजबु मिन अब्दिन यकूल रब्बि अग़फिर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फिरु ज़ुनूब ग़ैरुक। अल्लाह ताला उस शख्स पर ताज्जुब करता है जो ये दुआ मानता है, इस्तिग़फ़ार की। क्या दुआ? रब्बि अग़फिर ली ज़ुनूबी, या अल्लाह मेरे सारे गुनाह बख्श दे। ला यग़फिरु ज़ुनूब ग़ैरुक, तेरे अलावा कोई गुनाहों को नहीं बख्श सकता, सिर्फ तू है गुनाह माफ़ करने वाला, तेरे अलावा कोई नहीं। तो एक बंदा, एक नौजवान जिसका ये अकीदा हो, जिसके अंदर ये फिक्र मौजूद हो कि सिर्फ अल्लाह ही गुनाहों को माफ़ करने वाला है और कोई नहीं, तो इस्तिग़फ़ार में और गुनाहों की बख्शिश में इस फिक्र का बड़ा एक किरदार है। बंदा अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता है और उसके दिल में ये बात मौजूद है कि अल्लाह के अलावा कोई गुनाह माफ़ नहीं कर सकता, तो बंदा क्या कह रहा है? या अल्लाह मेरे सारे गुनाह बख्श दे, क्योंकि तेरे अलावा कोई गुनाहों को नहीं बख्श सकता, सिर्फ तू गुनाहों को माफ़ कर। जो बंदा ये अल्फाज कहे, उसकी ये सोच हो, उसके अंदर ये फिक्र हो, तो अल्लाह को उस बंदे पर भी ताज्जुब है। वो बंदा बड़ा काबिल क़दर है। ताज्जुब कैसे करना? जैसे उसके शया निशान। उसका ताज्जुब करना मखलूक के ताज्जुब जैसा नहीं है, जो हैरत के माना है। उसका ताज्जुब करना जैसे उसके लायक है। हमारा इस सिफत पर ईमान है, इस सिफत पर हक है, किताब और सुन्नत से अल्लाह ताला के लिए साबित है हमारा ईमान।
बाकी कैफियत हम नहीं जानते। तो बात नौजवानों की हो रही थी कि अल्लाह ताला उस नौजवान पर ताज्जुब होता है जिस नौजवान में जवानी की उम्र के बावजूद ख्वाहिशात नफसानी की तरफ रग़बत नहीं होती, अपने आप को संभाल के रखता है, अपनी सही एक तरबियत पर कायम रहता है, ज़ुबान महफूज है, आँखें महफूज हैं, हाथ पाँव महफूज हैं, बिल्कुल हर जिस्म के उज़्व पर तकवा कायम, हर उज़्व। उरवा बिन ज़ुबैर रहमहुल्लाह उलमाए ताबईन में से, उनके टांग में ज़ख्म हो गया और एक बीमारी फैल गई। डॉक्टरों ने, हकीमों ने तजवीज़ किया कि टांग काटनी पड़ेगी वरना जहर पूरे जिस्म में फैल सकता है और मौत वाकई हो सकती है। भर टांग काटी गई उनका, ये किस्सा लंबा है। जब टांग कट गई उन्हें खबर दी गई तो उन्होंने कहा कि मेरी टांग मुझे दिखाओ। टांग लाकर सामने रखी, देखी, अपनी टांग को हाथ में लिया और कहा कि तू मेरी टांग है, मुझसे जुदा हो गई, तुझे ज़मीन में दफन कर दिया जाएगा, लेकिन क़यामत के दिन ये अल्लाह के दरबार में गवाही देना कि मैं तुझ पर चल कर किसी हराम मकाम पर नहीं गया, किसी हराम जगह पर नहीं गया, किसी गलत मकाम पर नहीं गया। ये है एक काबिल फ़ख्र जवानी, उनकी जवानी की उम्र थी। तो जो नौजवान इस फिक्र से मालामाल हो, उसकी ऐसी तरबियत हो, इस तरबियत का अंदाज हो, तो ऐसा नौजवान यकीनन काबिल फ़ख्र भी है और अल्लाह पर उस नौजवान पर ताज्जुब है कि इसके अंदर एक जवानी की तुग़यानी मौजूद है, ख्वाहिशात नफ्स का गलबा मौजूद है, मगर ये गलबा अपने ऊपर मुसल्लत नहीं करता और अपने जज्बात पे कंट्रोल करता है और अपने आप को संभाल के रखता है। तो अल्लाह को इस नौजवान पर यानी बाकायदा ताज्जुब होता है। और फिर नबी अलैहिस्सलाम की एक और हदीस है जिसमें आपने उखरवे हिसाब का जिक्र किया, नहीं यजूला कादम अपने आदम यौमल क़याम, जब बंदा अल्लाह के सामने खड़ा होगा क़यामत के दिन उसके पांव नहीं हिल सकेंगे अल्लाह की अदालत से जब तक पांच सवालों का जवाब न दे। पांच सवाल, पहला सवाल क्या है, अन उम्र ही फीमा अमजा, पूरी उम्र का हिसाब दो, उम्र कहाँ गुजारी, पूरी उम्र का, हर घड़ी का, हर लम्हे का, कैसे गुजारा, कहाँ गुजारा, क्या किया। दूसरा सवाल, अन शबाब ही फीमा अबला, और जवानी का हिसाब दो, हालांकि जवानी भी उम्र में दाखिल है मगर ख़ास तौर पे जवानी का हिसाब, कि जवानी का हिसाब दो, जवानी कहाँ गुजारी, जवानी के दिन, जवानी की रातें, जवानी के सफ़र, जवानी के हज़र, जवानी की खलबतें, जवानी की जलबतें कहाँ गुजारी। तो ये एक बड़ा एक ऐसा हिस्सा है उम्र का जिस पर इंतहाई तवज्जो मफजूल करनी चाहिए, इंतहाई तवज्जो। तो मेरे लिए ये बड़ी खुशी का मकाम है कि आप हजरात में नौजवानों की अच्छी खासी तादाद मौजूद है। मैं दुआ करूँ कि अल्लाह ताला आपको इस्तेकामत दे और इस मनहजी रास्ते पर अल्लाह कायम रखे आप। मस्जिद और उलमा, उनकी सोहबत, उनकी तरबियत, ये आपका एक ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए, इसी नहज पर आप कायम रहें। यकीनन ये उखरवी एतबार से बल्कि दुनियावी एतबार से भी एक बड़ा काबिल कदर सरमाया हो, बड़ा काबिल कदर। नौजवान साथियों, अमल की दो किस्में, अमल की दो किस्में, एक अमल लाजिम और एक अमल मुतअद्दी। अमल लाजिम वो है जिसका असर आपकी ज़ात तक महदूद है, आप अमल करें उसका सवाब आपको मिल रहा है, आपने नमाज पढ़ी उसका अजर आपको मिल गया, आपने रोज़ा रखा उसका अजर आपको मिल गया, आपने ज़कात दी उसका अजर आपको मिल गया, आपने हज किया, उमरा किया, वो अजर आपको मिल गया, आपकी ज़ात तक महदूद है। ये अमल लाजिम कहलाता है। और एक अमल है मुतअद्दी। मुतअद्दी अमल वो है जिसका फ़ायदा आपको हो मगर आप तक महदूद ना हो बल्कि उसका फ़ायदा दूसरों को भी पहुँचे, उसका फ़ायदा दूसरों को भी हासिल हो, ये मुतअद्दी फ़ायदा।
और दोनों तरह के अमल मतलूब हैं। लाजमी अमल भी करें क्योंकि सारे फ़राइज़ हैं, नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, हज फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है, माँ बाप की इताअत फ़र्ज़ है, तो ये सारे अमल आप अंजाम दें, ये लाजमी अमल कह रहा था, इनका अजर आपको मिलेगा, सवाब आपको मिलेगा। मगर इनसे बेहतर वो अमाल है जो मुतअद्दी हैं, ये भी करें और वो भी करें। मुतअद्दी अमल क्या है? जिसका फ़ायदा आप तक महदूद ना हो बल्कि लोग उससे मुस्तफ़ीद हों, जमात उससे मुस्तफ़ीद हो, उसका फ़ायदा दीन को पहुँचे। उसमें अगर आपको मिसाल तलब करें तो दीन की खिदमत, जमात की खिदमत, जैसे प्रोग्राम है उनको तरतीब देना, उलमा को दावत देना और इस जदोजहद में भरपूर शामिल होना, मुतअद्दी अमल जिसका फ़ायदा और उसकी तासीर आगे फैलेगी, लोगों तक पहुँचेगी। एक दर्स का प्रोग्राम आपने किया, वो 50 लोगों ने सुना, 100 लोगों ने सुना, एक बंदा भी सही माने में मुस्तफ़ीद हो गया तो वो आपका ज़खीरा आखिरत है, ज़खीरा आखिरत। ला यहदी अल्लाह बिका रजुलन वाहिदन खैरुल लका मिन हमरिन नअम, अल्लाह ताला आपके ज़रिए, आपकी कोशिश के ज़रिए एक बंदे को हिदायत दे दे तो ये दुनिया का सबसे कीमती ख़जाना है। उस दौर में सुर्ख ऊंट सबसे कीमती खजाना शुमार होती थी, समझो कि आपको सुर्ख ऊंट मिल गए, उस दौर की सवारी थी, अरब को बड़ी महबूब थी, बड़ी मरगूब थी। आज के दौर में समझना हो तो जैसे प्राडो गाड़ी है, लैंड क्रूजर गाड़ी है, BMW है, समझो कि उससे भी बेहतर ये दुनिया के इन्हीं खजाने, दुनिया की दौलतें। अल्लाह ताला एक बंदे को आपकी तो ये हिदायत दे दे, समझो ये सबसे कीमती खजाना आपको मिल गया। ये मुतअद्दी अमल, तो आप जमात से राब्ता रखें और जमाती प्रोग्रामों में बढ़ चढ़कर शामिल हों। मार्च में आपकी कॉन्फ्रेंस है इंशाल्लाह सईदाबाद की, उसमें आपने भरपूर किरदार अदा करना है, कोशिश करने के लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा जमा करें ताकि वो पैगाम, हमारी दावत घर घर पहुँच जाए, करिया करिया पहुँच जाए। इसमें अगर आपकी मेहनत शामिल है यकीनन इसका अजर दोहरा होगा। जो लाजिम अमल है उसका अजर आपको मिलेगा और वो करना है वो भी, लेकिन मुतअद्दी अमल उसका सवाब आपको मिलेगा, उसका सवाब औरों तक मुंतकिल होगा और वो मजीद आपके लिए अजर का बायस होगा। अल्लाह ताला का फरमान है कि मन आमिला मन अराद अल आखिर वसअला सईह वहुव मुमिन फउलाइका काना सईहुम मशकूरा। जो बंदा इरादा आखिरत कर ले, इरादा दुनिया नहीं, दुनिया का इरादा हो मगर एक वाजबी हद तक, असल इरादा आखिरत है, इरादा आखिरत कर ले और उसकी कोशिश भी करे, यानी वो कोशिश करे जो आखिरत के लिए मुफीद है, सिर्फ कोशिश नहीं बल्कि वाकई वो कोशिश आखिरत के लिए। दुनिया में बेतहाशा लोग कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं मगर बिल्कुल बेसूद बेकार। जो आपका इरादा है आखिरत का, कोशिश भी वो करे जो आखिरत में काम आए। आपने हज करने जाना है मिसाल के तौर पर और टिकट आपने ली अमेरिका की, पहुंचेंगे मक्का मुकर्मा, पहुंच सकेंगे? आप कहेंगे कि मैंने महंगी टिकट ली है, ज़्यादा पैसे खर्च किए हैं, फ्लाइट भी 16 घंटे की थी लेकिन मक्का मदीना नहीं है। कि आपने कोशिश ज़रूर की मगर मक्का मदीना वाली नहीं। अक्सर लोग आज कोशिश करते हैं मगर वो कोशिश आखिरत की कामयाबी की नहीं होती। अल्लाह ताला का फरमान है आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन हामिया। बहुत से लोग दुनिया में बड़े बड़े अमल करने वाले, अमल कर कर के थक जाने वाले मगर क़ियामत के दिन वो जहन्नम की आग का लुकमा बन जाए। और अमल किए उन्होंने और बेतहाशा किए, अमल कर कर के थक जाते थे मगर वो कोशिश आखिरत की नहीं थी, वो कोशिश उनकी दुनिया की चौधराहट के लिए थी, अपने मसलक के लिए थी, अपनी जमात के लिए थी जो एक गलत मनहज पर कायम। लेकिन आपको तो अल्लाह ताला ने किताब और सुन्नत की दौलत दी। अभी आपने सुना मोहतरम जुम्मन साहब से कि हमारे लिए काबिल फख्र सरमाया है कि हम अपने मुरब्बी, अपने अजीम शेख
شیخ العرب العجم کے تربیت یافتہ، انہوں نے جو ایک دین ہم تک منتقل، جو تربیت ہمیں دی، واقعی وہ تربیت اور وہ دین اور وہ عقیدہ آخر کی تیاری ہے، خواب متعدی خواب لازمی ہے. من اراد الآخرہ، جو ارادہ آخرت کر لے، ارادہ دنیا نہیں، بس اعلیٰ سعیہ، اور اس کی کوشش بھی آخرت کی کامیابی کی ہو، وہ مومن اور وہ مومن ہو، عقیدے کا موحد ہو، اس میں عقیدہ اور عقیدے کی صحت کوٹ کوٹ کے بھری ہو. فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، یہ وہ لوگ ہیں جن کی ہر کوشش کی قدر کی جائے، بڑا قدردان ہے. تو ہماری عمر موجود ہے، زندگی موجود ہے، اور دین کے لیے کام کرنے کا پلیٹ فارم موجود ہے، کوئی ہمارے لیے ناکامی کا راستہ نہیں ہے. انشاءاللہ ہم جدوجہد کریں گے، کوشش کریں گے، تو اللہ اسے برکت بھی دے گا اور کامیابی بھی عطا فرمائے گا. اللہ کے نبی سے ایک سوال ہوا ایک مجلس میں، ای الناس خیر یا رسول اللہ، کہ سب سے بہترین انسان کون ہے، سب سے بہترین بندہ کون ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من طال عمره وحسن عمله، سب سے اچھا شخص وہ ہے جس کی عمر لمبی ہو اور عمل نیک ہو، عمر طویل ہو اور عمل نیک ہو، یعنی عمر کے ساتھ، بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ اس کی نیکیاں بھی جاری رہیں، نیکیاں بھی قائم رہیں، پر سب سے بہترین انسان ہے. اور یہ زیادہ عمر کی طوالت اگر نیکیوں کے ساتھ ہو تو اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث میں قصہ مذکور ہے، ایک شخص میدان جہاد میں شہید ہوا، ایک اس کا دوست یا بھائی، اس کے ساتھ ہی وہ اسلام لایا تھا، وہ ایک سال بعد فوت ہوا، بستر پہ، شہید نہیں ہوا، بستر پہ فوت ہوا، اور اس کا اجر زیادہ تھا شہید سے، کہ بستر پہ فوت ہوا اس کا اجر اس مجاہد سے، اس شہید سے زیادہ تھا. نبی علیہ السلام سے سوال کیا گیا تو آپ نے کیا جواب دیا؟ فرمایا کہ جو ایک سال زندہ رہا، اس ایک سال کی نمازیں، اللہ کا ذکر، روزے، کیا کیا نیکیاں اس نے کی، تو وہ نیکیاں اس کے لیے سبقت کا باعث بن گئی، زیادہ اجر کا باعث بن گئی. تو یہ عمر جو ہے نا، اگر نیکیوں کے ساتھ ہو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ ہو، بڑی یہ قابل قدر ہے. عمر موجود ہے، دین پر عمل کا جذبہ موجود ہے، اعمال صالحہ انجام دینے کی ایک حد مطلوب ہے وہ موجود ہے، بس ہم نے کوشش کر لی. آپ سے پوچھا کہ ای الناس شر یا رسول اللہ، سب سے بدترین انسان کون ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من طال عمره وساء عمله، سب سے بدترین وہ ہے جس کی عمر لمبی ہے مگر عمل برے ہیں، یعنی بڑھاپے کی طرف جا رہے ہیں، ٹانگیں قبر میں پہنچ چکی مگر اس کے عمل برے، اب تک وہ دین کی طرف، فکر آخرت کی طرف، آخرت کی تیاری کی طرف متوجہ نہیں ہو رہا. یہ سب سے بدترین انسان. تو الحمدللہ عمل کا موقع موجود ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کے زیر سایہ لمبی زندگی عطا فرمائے، جو اطاعت سے بھرپور، اللہ کے ذکر سے بھرپور، اللہ تعالی کی جو ہے وہ عبادت سے بھرپور، اور توحید کی خدمت سے بھرپور، اور توحید کی دعوت دینے سے کے ساتھ بھرپور. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہ سارے کام ممکن ہیں اگر ہمارے اندر حرص ہو اور نیت ہو. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رضا عطا فرما دے، اپنی محبتوں کے خزانے عطا فرما دے، اور اللہ ہم سے وہ عمل لے لے جو عمل آخرت کے لیے کارگر ہوں گے. دنیا سے تعلق تو ہو واجبی سا، اصل تعلق آخرت کا، دنیا میں ہم ایک مسافر کی حیثیت سے رہیں، آخرت کے مقیم بن کر رہیں، ہر سوچ آخرت کے لیے سوچیں، ہر فکر آخرت کے لیے اختیار کریں، یقین اللہ کی رضا بھی ملے گی، اس کی رحمت بھی ملے گی، اور یہ وہ خزانے ہیں جو اخروی کامیابی کا ذریعہ بنیں گے اور باعث بنیں گے. اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد لله.